हाय गाइस, कैसे हो आप लोग सभी। रेलवे जी का एडमिट कार्ड आ गया है, उसे डाउनलोड कर लीजिए। सबसे पहले अपने ब्राउज़र पे जाइए कि सरकारी एग्जाम.com इसे सर्च कीजिए। यहाँ क्लिक कीजिए फर्स्ट नंबर पे। आप ये देख रहे हैं, ये आरआरबी रेलवे CBT 1 एडमिट कार्ड 2019, इस पर क्लिक कीजिए। नीचे आ जाइए, डाउनलोड, नीचे आ जाइए, डाउनलोड एडमिट कार्ड पर क्लिक कीजिए। अब आपका जो भी जोन है वहाँ से मान लीजिए अहमदाबाद, भोपाल, चेन्नई, कोलकाता, पटना, अजमेर, भुवनेश्वर, गोरखपुर, मालाधा, रांची, आपका मुंबई, आपका यहाँ से जोन है वहाँ पे क्लिक कीजिए और इसे डाउनलोड कीजिए एडमिट कार्ड।